की पराली है, वाह, बदल रही दिवाली है। बिल्कुल बदल रही साहब। ये काली चादर हर जगह, हाँ जी, हाँ जी। खांसी बनी कवाली है। तुम्हें क्लीन हवा भूल जानी पड़ेगी, दिल्ली एनसीआर में आकर तो देखो। मत जाना। अस्थमा ब्रोंकाइटिस से फिर ना बचोगे, बिल हॉस्पिटल का घटा कर तो देखो। तुम्हें क्लीन हवा कर तो देखो, तुम्हें क्लीन हवा भूल जानी पड़ेगी। मारी डालोगे। दिल्ली एनसीआर में आकर तो देखो। वोट मांगने जो नेता आते थे घर में, दोबारा मत जाना। फोन उनको तुम अब मिला कर तो देखो। यहाँ ब्रीदिंग नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक स्मॉग का दरिया है